Hello everyone, this is Radium's biology classes and here I am with another exciting video related to applications of biotechnology. Pichle videos mein humne conclude kiya tha applications of biotechnology in the field of agriculture and applications of biotechnology in the field of medicine. For those videos, you need to subscribe to my YouTube channel, Radiance Biology Classes, and you'll find those videos. अगर आपने पहले ही subscribe किया हुआ है, तो आपको उन videos का notification मिल चुका होगा. Go and watch those videos. They will be of great help to you, right? तो आज के video में हम बात करेंगे transgenic animals की. तो what are transgenic animals? Transgenic animals बोलने से पहले हम transgenesis का definition बताएंगे. As you have, as you can see on the board, board पे write किया हुआ है, लिखा हुआ है, एक ऐसा process जिसमें हम foreign DNA को introduce करते हैं, foreign DNA बोले तो gene, किसी gene को animal के genome के अंदर introduce किया. एक ऐसा प्रोसेस जिसमें हमने किसी फॉरेन डीएनए फ्रैगमेंट को किसी जीन को एनिमल के अंदर इंट्रोड्यूस किया. क्यों? क्योंकि उस एनिमल के अंदर कोई स्टेबल कैरेक्टर पैदा हो. लेकिन ये स्टेबल कैरेक्टर का मतलब है कि ये हेरिटेबल कैरेक्टर होना चाहिए. मतलब ऐसा कैरेक्टर जो इस एनिमल के अंदर स्टेबल हो जाए, इस एनिमल के अंदर ये एक्सप्रेस हो जाए. जीन जब एनिमल के अंदर हमने इंट्रोड्यूस किया तो जाहिर सी बात है जीन एक्सप्रेस होगा. एक्सप्रेस होके जो कैरेक्टर आएगा वो कैरेक्टर आगे वाली जनरेशंस में इनहेरिट होना चाहिए, तभी हम बोलेंगे इट्स अ हेरिटेबल कैरेक्टर. तो ऐसा प्रोसेस जिसमें एक फॉरेन डीएनए फ्रैगमेंट, एक फॉरेन जीन को एनिमल के जीनोम के अंदर इंट्रोड्यूस किया जाएगा, सच दैट उस एनिमल में उस फॉरेन डीएनए की वजह से एक कैरेक्टर पैदा हो और वो कैरेक्टर आगे वाली जनरेशंस में भी इनहेरिट हो, ऐसे प्रोसेस को हम ट्रांसजेनेसिस बोलते हैं, राइट? और जो ये एनिमल बना, इस ट्रांसजेनेसिस की मदद से जो एनिमल बना, दैट एनिमल इज नोन एज ट्रांसजेनिक एनिमल. राइट? एंड जो फॉरेन डीएनए हमने एनिमल के जीनोम के अंदर इंट्रोड्यूस किया है, दैट फॉरेन जीन इज नोन एज ट्रांसजीन. सो अंग्रेजी में बात करूं तो द प्रोसेस ऑफ इंट्रोडक्शन ऑफ ए ट्रांसजीन, अ फॉरेन डीएनए फ्रैगमेंट इन टू द जीनोम ऑफ एन एनिमल, सच दैट द एनिमल डेवलप्स अ कैरेक्टर दैट कैन बी इनहेरिटेड टू द नेक्स्ट जेनरेशन. The process is known as transgenesis, and the animal is known as a transgenic animal. The gene that we have introduced is known as a transgene, right? एक gene को introduce कैसे किया जाता है, gene को isolate कैसे किया जाता है, we have already studied about these processes in our chapter biotechnology principles and processes, right? Okay. सवाल ये है कि हम transgenic animals को produce क्यों करते हैं, भैया बनाते क्यों हैं इनको? What is the reason behind the production, behind the synthesis, behind the formation of, behind the creation of these transgenic animals? There are some reasons that we need to mention here. I will write those reasons. सबसे पहला reason transgenic animal बनाने का ये रहा. Transgenic animals are created, produced. क्यों? To study about the physiological processes of animals. To study about the physiological processes. Animals ki physiological processes ya physiological development of animals. Is cheez ko study karne ke liye hum transgenic animals ko create karte hain. The second reason to create these transgenic animals is transgenic animals act as models. Models kis liye models ye act karte hain? For testing of drugs, antibiotics and other things, right? To main dusra likhunga, they act as good models for understanding. They are good models
फॉर अंडरस्टैंडिंग दे एक्ट एज गुड मॉरल्स फॉर अंडरस्टैंडिंग ह्यूमन डिजीजेस. डिजीजेस को अंडरस्टैंड करने के लिए दे आर गुड मॉरल्स. पर्टिकुलरली यहां पर कौन डिजीज, कौन से डिजीजेस की बात करेंगे हम? जेनेटिक डिजीजेस. ऐसे डिजीजेस जो जीन्स के म्यूटेशंस की वजह से होती हैं, ऐसे डिजीजेस को स्टडी करने के लिए हम ट्रांसजेनिक एनिमल्स को यूज कर सकते हैं. राइट. द थर्ड रीजन फॉर दिस क्रिएशन ऑफ ट्रांसजेनिक एनिमल्स इज टू ऑब्टेन बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स. Obtain biological products. Transgenic animals से हम कुछ important biological products भी हासिल कर सकते हैं. For example, एक transgenic sheep develop किया गया है. This transgenic sheep consists of a gene. इसके अंदर एक जीन को इंट्रोड्यूस किया गया है. दैट जीन इज नोन एज अल्फा वन एंटी ट्रिप्सिन जीन. दिस ट्रांसजेनिक शीप कंटेन्स अल्फा वन एंटी ट्रिप्सिन जीन. अल्फा वन एंटी ट्रिप्सिन जीन की वजह से इस शीप में कैरेक्टर क्या आता है? It has got the ability to produce alpha 1 antitrypsin. मतलब कहने का यह है, जब हमने ये जीन शीप के अंदर इंट्रोड्यूस किया तो शीप ट्रांसजेनिक बना. अब इस शीप में क्वालिटी क्या है? ये शीप अल्फा 1 एंटीट्रिप्सिन प्रोड्यूस कर सकता है क्योंकि इसके पास वो जीन है जिसकी वजह से अल्फा 1 एंटीट्रिप्सिन बनेगा. देन alpha 1 antitrypsin accumulates in the milk of the sheep. यानी कि ये जो transgenic sheep है, if we consume its milk, the milk contains alpha 1 antitrypsin. अब जाहिर सी बात है भैया, हमने ये alpha 1 antitrypsin जीन इसमें डाला, alpha 1 antitrypsin बना, इसके मिल्क में आ गया. क्यों? फायदा क्या है इसका? What is the benefit of this? आप याद रखेंगे, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन इज यूज्ड टू ट्रीट, टू क्योर एम्फीसीमा. एक रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर है. एम्फीसीमा इज अ रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर. एम्फीसीमा को ट्रीट करने के लिए यूज कर सकते हैं हम इस ट्रांसजेनिक शीप के मिल्क को, बिकॉज एंटीट्रिप्सिन, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन इज यूज्ड टू क्योर दिस एम्फीसीमा. राइट. Another example of this is biological products transgenic animals से हम बना सकते हैं. इसका दूसरा example आपके NCERT book पे लिखा हुआ है. एक transgenic cow को produce किया गया. The name of that transgenic cow is Rosie. Transgenic cow. The name was Rosie. राइट. इस ट्रांसजेनिक काउ के अंदर एक जीन इंट्रोड्यूस किया गया. द नेम ऑफ द जीन इज अल्फा लैक्टोएल्बुमिन जीन. इन द जीनोम ऑफ द ट्रांसजेनिक काउ अल्फा लैक्टोएल्बुमिन जीन वॉज इंट्रोड्यूस्ड. राइट. तो जाहिर सी बात है, अल्फा लैक्टोएल्बुमिन जीन विल प्रोड्यूस लैक्टोएल्बुमिन. लैक्टोएल्बुमिन विल बी देन प्रेजेंट इन द मिल्क ऑफ दिस काउ. इसके अलावा ट्रांसजेनिक एनिमल्स को हम बनाते हैं, क्रिएट करते हैं, किस लिए? टू टेस्ट वेदर द वैक्सीन्स आर सेफ टू यूज और नॉट. वैक्सीन सेफ्टी के लिए हम इनको यूज कर सकते हैं. अगर हमारे पास ट्रांसजेनिक एनिमल नहीं होता तो हमको वैक्सीन, जब तैयार करते हम किसी डिजीज के अगेंस्ट, किसी
डिसऑर्डर के वायरल डिजीज के अगेंस्ट वैक्सीन तैयार किया, उस वैक्सीन को टेस्ट करने के लिए हमको किसी और एनिमल का यूज करना पड़ता, बट वी ऑलरेडी हैव ट्रांसजेनिक एनिमल्स, उन ट्रांसजेनिक एनिमल्स के ऊपर हम वैक्सीन की सेफ्टी को टेस्ट कर सकते हैं, वेदर वैक्सीन इज सेफ टू यूज इन अदर एनिमल्स ह्यूमंस और नॉट, राइट। एंड लास्ट इज वी कैन यूज दीज ट्रांसजेनिक एनिमल्स टू टेस्ट द केमिकल टॉक्सिसिटी, केमिकल और ड्रग टॉक्सिसिटी। हम बात करेंगे डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की। वैसे तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग बहुत सारे टीचर पढ़ाते हैं मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में, मैंने पहले ही बोला, बट डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से रिलेटेड जो टेक्निक्स हैं, लाइक जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस वाला टेक्निक है, आइसोलेशन ऑफ डीएनए है, वो हमने इस चैप्टर में बायोटेक्नोलॉजी प्रिंसिपल्स एंड प्रोसेसेस में पढ़ा हुआ है। Since those techniques are involved in this DNA fingerprinting process, that's why मैंने सोचा कि क्यों ना इस DNA fingerprinting वाले टॉपिक को भी इसी के साथ एक्सप्लेन किया जाए। So let's go and discuss about this DNA fingerprinting. DNA fingerprinting है क्या? ये एक diagnostic technique है जो develop की थी Alec Jaffrey ने। क्या होता है इस टेक्निक में? This technique is used to solve the paternity issues and criminal cases. मतलब कोई बच्चा है, बच्चे का बाप या माँ इसके बारे में शक है, पता नहीं चल रहा, तो जिनके ऊपर शक हो उनका डीएनए सैंपल निकाला जाएगा, उसका प्रिंट बनाया जाएगा, और बच्चे का डीएनए सैंपल निकाला जाएगा, प्रिंट बनाया जाएगा, फिर दोनों को, बच्चे के डीएनए सैंपल को और सस्पेक्ट्स के डीएनए सैंपल को मैच किया जाएगा, कंपेयर किया जाएगा, जिसके साथ ये मैच होगा इट विल बी कंक्लूडेड कि यही बच्चे का पैरेंट है। सिमिलरली क्रिमिनल केसेस सॉल्व करने के लिए, मान लीजिए मर्डर्स हुआ है, क्राइम सीन के ऊपर ब्लड सैंपल है या कोई हेयर फॉलिकल है या स्किन सैंपल है, उसको लिया, उससे डीएनए निकाला, उस डीएनए का प्रिंट बनाया, बाद में जिनके ऊपर शक होगा उनका भी डीएनए फिंगरप्रिंट बनाया, देन इनको मैच किया गया, जिसके साथ मैच होगा इट विल बी कंक्लूडेड दैट कि भैया इसी ने मर्डर किया हुआ है और इसी ने साइन, इसी ने क्राइम किया हुआ है। दैट्स व्हाई आई टोल्ड यू दैट इट इज अ डायग्नोस्टिक टेक्निक टू कंक्लूड, टू डिड्यूस वेदर अ क्राइम हैज बीन डन बाय अ पर्टिकुलर पर्सन और टू डिड्यूस वेदर अ पर्टिकुलर पर्सन इज अ पेरेंट ऑफ अ पर्टिकुलर चाइल्ड। ओके, द प्रिंसिपल बिहाइंड दिस टेक्निक इज, किस प्रिंसिपल के बेसिस पे ये काम करता है? अकॉर्डिंग टू ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, पढ़ना है आपको मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के एंड में, मैं ही पढ़ाऊंगा आने वाले वीडियोस में। ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग क्या कहता है ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट? 99.9% बेस सीक्वेंसेस, बेस पेयर सीक्वेंसेस आर सिमिलर in all individuals, all humans, सारे humans में लगभग 99.9% DNA same है, बचा 0.1%, only 0.1% sequences are unique. To different individuals, हर एक individual में सिर्फ 0.1% DNA ही different है, unique है, जो 0.1% DNA unique है उसमें वैसा DNA किसी दूसरे में है नहीं, किसी दूसरे में वो होगा लेकिन unique होगा, right? तो scientists ने इसी 0.1% DNA का advantage लिया, इसी से DNA fingerprint बनाया। कैसे? पहले हम इस 0.1% डीएनए के बारे में बात करेंगे। दिस 0.1% डीएनए इज नोन एज सैटेलाइट डीएनए। एंड दिस सैटेलाइट डीएनए कंसिस्ट्स ऑफ रिपीटेड बेस सीक्वेंसेस, इसके अंदर रिपीटेड बेस सीक्वेंसेस होते हैं। AAATTTCCG, फॉर एग्जाम्पल
मैं एक छोटा सा डीएनए स्ट्रेच बनाऊंगा। मान लीजिए यहां पर है ए जी टी टी सी एंड जी, इसका कॉम्प्लीमेंट टी सी ए ए जी एंड सी, ये रहा डीएनए स्ट्रेच डीएनए सीक्वेंस। ये सीक्वेंस दो बार भी रिपीट हो सकता है, दस बार भी रिपीट हो सकता है, बीस बार भी रिपीट हो सकता है, पांच बार भी रिपीट हो सकता है, डिपेंड्स। मान लीजिए इंडिविजुअल एक्स में ये सीक्वेंस पांच बार रिपीट हुआ है उसके जीनोम के अंदर, इंडिविजुअल वाई में यही सीक्वेंस दस बार रिपीट हुआ है, इंडिविजुअल जेड में ये सीक्वेंस तीन बार रिपीट हुआ है। तो ये रिपीटेड सीक्वेंसेस कितनी बार रिपीट होंगे, हाउ मेनी टाइम्स दे आर रिपीटेड। How many times they are repeated denotes its copy number. कितनी बार ये repeat होगा, that denotes its copy number. क्योंकि ये अलग अलग इंसान में अलग अलग times repeat होते हैं, that is why they are also known as variable नंबर टैंडम रिपीट्स। या वी एन टी आर दे आर ऑल्सो नोन एज माइक्रोसैटेलाइट्स, दे आर ऑल्सो नोन एज माइक्रोसैटेलाइट्स, सॉरी मिनी सैटेलाइट्स। सैटेलाइट डीएनए के अंदर एक और रिपीटेड सीक्वेंस होता है, दोज आर नोन एज शॉर्ट टैंडम रिपीट्स और माइक्रो सैटेलाइट्स। बट हियर वी विल टॉक अबाउट दीज वीएनटीआर्स, मिनी सैटेलाइट्स, राइट। तो मैंने क्या कहा, 0.1% बेस सीक्वेंसेस इन द डीएनए आर डिफरेंट इन डिफरेंट इंडिविजुअल्स, बाकी 99.9% डीएनए सेम है। इसी 0.1% डीएनए को हम सैटेलाइट डीएनए बोलते हैं। सैटेलाइट डीएनए बेटा दो टाइप का होता है, एक होता है मिनी सैटेलाइट डीएनए, दूसरा होता है माइक्रो सैटेलाइट डीएनए। माइक्रो सैटेलाइट डीएनए को हम शॉर्ट टैंडम रिपीट्स भी बोलते हैं, मिनी सैटेलाइट डीएनए को हम वेरिएबल नंबर टैंडम रिपीट्स बोलते हैं। रिपीटेड सीक्वेंसेस होते हैं, बहुत बार रिपीट होते हैं, किसी में पांच बार, किसी के जीनोम में दस बार, किसी के जीनोम में बीस बार, इट डिपेंड्स। ये कितनी बार रिपीट होंगे, दैट डिनोट्स देयर कॉपी नंबर। अब देखिए किया क्या जाता है, सबसे पहले इस सैटेलाइट डीएनए को वीएनटीआर्स को आइसोलेट किया जाएगा। मतलब पहले तो डीएनए आइसोलेट किया जाएगा, किससे, किसी इंडिविजुअल से हमने डीएनए आइसोलेट किया, जिस इंडिविजुअल का हमने डीएनए फिंगरप्रिंट बनाना है, उसके बाद उस डीएनए आइसोलेटेड डीएनए से वीएनटीआर मतलब सैटेलाइट डीएनए को अलग करेंगे, राइट। सो लेट मी टेल यू अबाउट द मेथोडोलॉजी। हाँ, प्रिंसिपल में हमने क्या बताया, 0.1% सीक्वेंसेस ऑफ जीनोम ऑफ एन इंडिविजुअल आर यूनिक टू दिस इंडिविजुअल, और यही 0.1% सीक्वेंसेस जिसको हम सैटेलाइट डीएनए बोलते हैं, इसी को यूज किया जाता है टू कंस्ट्रक्ट ए प्रिंट ऑफ द डीएनए ऑफ अ वेरी ऑफ दैट वेरी पर्सन, राइट। तो मेथोडोलॉजी में सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहला स्टेप किया क्या जाता है, आइसोलेशन ऑफ द डीएनए। किसी इंसान से जिसका फिंगरप्रिंट बनाना है, उस इंसान के डीएनए को आइसोलेट किया जाता है। विल राइट हियर मेथोडोलॉजी, द फर्स्ट स्टेप इन द मेथोडोलॉजी इज आइसोलेशन ऑफ डीएनए। डीएनए को आइसोलेट कैसे किया जाता है, वी हैव स्टडीड अबाउट दिस इन आर चैप्टर बायोटेक्नोलॉजी प्रिंसिपल्स एंड प्रोसेसेस। वो चिल्ड इथेनॉल वगैरह डाल के स्पूल आउट किया जाता है एंड ऑल दैट। फॉर दैट यू नीड टू गो टू माई यूट्यूब चैनल रेडियंस बायोलॉजी क्लासेस एंड सी दोज वीडियोस, वॉच दोज वीडियोस। आइसोलेशन के बाद सैटेलाइट डीएनए को सेपरेट करना, सैटेलाइट डीएनए इज सेपरेटेड फ्रॉम द बल्क डीएनए।
मेन जो 99.9% डीएनए है उससे सैटेलाइट डीएनए को अलग करना। राइट उसके बाद डाइजेशन ऑफ सैटेलाइट डीएनए, डाइजेशन ऑफ सैटेलाइट डीएनए इंटू फ्रैगमेंट्स बाय एंडोन्यूक्लियसेस। एंडोन्यूक्लियस एंजाइम्स इस सैटेलाइट डीएनए के ऊपर डाले जाते हैं, दोज एंडोन्यूक्लियस एंजाइम्स विल डाइजेस्ट द सैटेलाइट डीएनए इंटू फ्रैगमेंट्स। राइट अब देखिए इन फ्रैगमेंट्स को सेपरेट किया जाता है, रन कराया जाता है जेल के थ्रू बाय द प्रोसेस ऑफ अग्रोस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, और सिंपली यू कैन राइट जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। सेपरेशन ऑफ फ्रैगमेंट्स, बाय जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस मैंने आपको पढ़ाया है अपने पिछले वीडियोस में, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस डीएनए फ्रैगमेंट्स को सेपरेट करता है ऑन द बेसिस ऑफ साइज, ऑन द बेसिस ऑफ साइज ऑफ द डीएनए फ्रैगमेंट्स। राइट देन अब क्या है ये साउदर्न ब्लॉटिंग, इसके बारे में हम हल्का सा डिस्कशन करेंगे। देखिए जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में मान लीजिए ये रहा हमारा जेल, इस डायरेक्शन में डीएनए सेपरेट, डीएनए फ्रैगमेंट सेपरेट हुए। कैसे डीएनए फ्रैगमेंट सेपरेट हुए हैं, यहां पर एक फ्रैगमेंट सबसे बड़ा फ्रैगमेंट सबसे पीछे रहेगा, छोटा फ्रैगमेंट आगे आएगा, ये रहा दूसरा फ्रैगमेंट, ये रहा तीसरा फ्रैगमेंट, देन फोर्थ वन, देन फिफ्थ वन, ये रहा जेल। अगरोस जेल के ऊपर डीएनए फ्रैगमेंट सेपरेट हो चुके हैं, लेकिन जेल इज अ टेम्पररी मीडियम, जेल हमेशा नहीं रहेगा, जेल के ऊपर ये डीएनए फ्रैगमेंट सेफ नहीं, दैट इज व्हाई जेल को ट्रे पे रखा, इसके ऊपर एक पेपर डाला जाता है, द पेपर इज नोन एज नाइट्रोसेलुलोस मेम्ब्रेन। राइट जैसे ही नाइट्रोसेलुलोस मेम्ब्रेन जेल के ऊपर डाला जाएगा तो जेल से कैपिलरी एक्शन के थ्रू नाइट्रोसेलुलोस पेपर के ऊपर ये डीएनए फ्रैगमेंट्स ब्लॉट हो जाएंगे। आई विल शो यू, मान लो ये जेल है, इस जेल के ऊपर यह रखा हमने नाइट्रोसेलुलोस पेपर, नाइट्रो सेलुलोस मेम्ब्रेन, तो होगा क्या, जेल से डीएनए मूव करेगा नाइट्रोसेलुलोस मेम्ब्रेन की तरफ बाय द प्रोसेस ऑफ कैपिलरी एक्शन। अब जेल हमको चाहिए नहीं, हमारे पास आ गया, what now we have got a nitrocellulose membrane, aur nitrocellulose membrane pe bilkul dna fragments ka pattern waisa hi hoga, jaisa gel ke upar tha, kyunki humne is nitrocellulose paper ko gel ke upar bhi usi hisab se rakha hai, sabse bada fragment piche sabse chhota fragment aage। अब ये क्या है, दिस इज द नाइट्रो सेल्यूलोस मेम्ब्रेन। तो डीएनए फ्रैगमेंट्स को हमने ट्रांसफर किया फ्रॉम जेल ऑन टू द नाइट्रो सेल्यूलोस मेम्ब्रेन, दिस ट्रांसफर टेक्निक इज नोन एज ब्लॉटिंग टेक्निक। अब साउदर्न ब्लॉटिंग इसको क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसको डिस्कवर किया था ईएम साउदर्न ने। राइट दैट इज व्हाई इट इज नोन एज साउदर्न ब्लॉटिंग। सो व्हाट आई विल राइट हियर, ट्रांसफर ऑफ डीएनए फ्रैगमेंट्स फ्रॉम जेल ऑन टू द नाइट्रोसेलुलोस या किसी परमानेंट मीडियम मेम्ब्रेन। राइट अभी काम खत्म नहीं हुआ हमारा, अब हम इस नाइट्रोसेलुलोस मेम्ब्रेन को सुखाएंगे, इसको हाई टेम्परेचर देंगे। राइट मैं यहां पर लिखूंगा
बेकिंग ऑफ नाइट्रोसेल्युलोस मेम्ब्रेन. बेकिंग मतलब इट विल बी सब्जेक्टेड टू द हाई टेम्परेचर. हाई टेम्परेचर से होगा क्या, जो डीएनए फ्रैगमेंट्स इसके ऊपर आ गए हैं, आ चुके हैं, ये डीएनए फ्रैगमेंट्स डिनेचर हो जाएंगे. मतलब कहने का यह है कि जल के ऊपर जो डीएनए फ्रैगमेंट्स थे, दीज डीएनए फ्रैगमेंट्स वेर डबल स्ट्रैंडेड फ्रैगमेंट्स, दे वेर डबल स्ट्रैंडेड फ्रैगमेंट्स, राइट. लेकिन नाइट्रोसेल्युलोस मेम्ब्रेन पे भी ये डबल स्टैंडर्ड फ्रैगमेंट्स ही हैं. जब मैंने नाइट्रोसेल्युलोस पेपर को, नाइट्रोसेल्युलोस मेम्ब्रेन को हाई टेम्परेचर दे दिया, तो हाई टेम्परेचर से ये डीएनए फ्रैगमेंट्स डिनेचर हो जाएंगे, दे विल बिकम सिंगल स्टैंडर्ड, राइट. तो मैं लिखूंगा यहां पर डिनेचुरेशन ऑफ फ्रैगमेंट्स, डिनेचुरेशन ऑफ फ्रैगमेंट्स, सो डीएनए फ्रैगमेंट्स विल बिकम नाउ फॉर्म क्या, सिंगल स्ट्रैंडेड फ्रैगमेंट्स, राइट. हो गया. अब बेकिंग के बाद हम इस नाइट्रोसेल्युलोस मेम्ब्रेन के ऊपर, जिसके ऊपर सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए फ्रैगमेंट्स हैं, इसके ऊपर हम रेडियो लेबल्ड प्रोब्स डालेंगे. मैं लिखूंगा हाइब्रिडाइजेशन विथ रेडियो लेबल्ड प्रोब्स. अब ये प्रोब क्या है भैया, बताएंगे. व्हाट आर प्रोब्स? प्रोब्स आर सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए फ्रैगमेंट्स. प्रोब्स आर सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए फ्रैगमेंट्स ऑफ नॉन सीक्वेंस. हमको इनका बेस सीक्वेंस मालूम है, राइट. और तो और ये रेडियो लेबल्ड है, इनके ऊपर इनके साथ टैग किया है हमने, इनके साथ अटैच किया हुआ है कोई रेडियो एक्टिव एलिमेंट, राइट. व्हाट दे विल डू, ये इस नाइट्रोसेल्युलोस पेपर के ऊपर डीएनए फ्रैगमेंट्स, यहां पर भी सिंगल स्टैंडर्ड है, कौन से डीएनए फ्रैगमेंट्स, यहां पर वीएनटीआरस हैं जो सेपरेट हमने किए हैं, ये बहुत सारे वीएनटीआरस के साथ बाइंड करेंगे एंड दे विल स्टार्ट प्रोड्यूसिंग रेडियो एक्टिव रेडिएशन एंड ऑटो रेडियोग्राफ में इनको डालेंगे तो दे विल ग्लो, राइट. Then, eighth point is autoradiography. Finally, हमने क्या किया, नाइट्रोसेल्युलोस मेम्ब्रेन हमने लिया, उसके ऊपर हमने अब वेरिएबल सॉरी रेडियो लेबल्ड प्रोब्स डाले, उनका बेस सीक्वेंस हमने मालूम है. तो ये रेडियो लेबल्ड प्रोब्स क्या करेंगे, ये रेडियो लेबल्ड प्रोब्स इस नाइट्रोसेल्युलोस मेम्ब्रेन के ऊपर जहां जहां पर रेडियो लेबल्ड प्रोब्स का कॉम्प्लीमेंट्री बेस सीक्वेंस मिलेगा वहां वहां पर ये बाइंड हो जाएंगे, बाइंड होंगे एंड दे विल ग्लो इन द ऑटो रेडियोग्राफ. ऑटो रेडियोग्राफ में लाइट प्रोड्यूस करेंगे, रेडियो एक्टिव लाइट प्रोड्यूस करेंगे, दे विल शो द बैंडिंग पैटर्न, राइट. इट वॉज ऑल अबाउट द मैथोडोलॉजी. अब ये हमने किया क्या, इस चीज को एक्सप्लेन करने के लिए लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, उस एग्जाम्पल से आपको समझ में आ जाएगा. एग्जाम्पल के तौर पर हम एक क्राइम सीन को रखेंगे. मान लीजिए किसी जगह पर मर्डर हुआ है, क्राइम हुआ है, राइट. और क्राइम सीन पे पुलिस को, सीबीआई को कुछ ब्लड सैंपल मिला है या कुछ हेयर फॉलिकल मिला है, तो ये लोग क्या करेंगे, ये उस हेयर फॉलिकल से या ब्लड सैंपल से डीएनए आइसोलेट करेंगे बिल्कुल इसी तरह और उसका प्रिंट बना देंगे. मैं यहां पर लिखूंगा, मान लीजिए दिस इज द प्रिंट ऑफ डीएनए फिंगर प्रिंट ऑफ द सैंपल, इसके ऊपर मैं क्राइम सैंपल लिखूंगा, क्राइम सैंपल
ये रहा। ये इन्होंने क्राइम सैंपल का प्रिंट बनाया हुआ है। मैं इसके ऊपर स्केल लगा दूंगा बाद में। अब इनको शक है दो इंसानों पे, दो इंडिविजुअल्स पे, कि ये शायद इंडिविजुअल ए ने भी किया होगा क्राइम या इंडिविजुअल बी ने किया होगा। लेट यहां पर हमने इंडिविजुअल ए को रखा। इंडिविजुअल ए का ये लोग डीएनए फिंगरप्रिंट बनाएंगे और इंडिविजुअल बी का भी डीएनए फिंगरप्रिंट बनाएंगे, राइट। मान लेते हैं इंडिविजुअल ए का क्रोमोसोम नंबर 1, इंडिविजुअल बी का क्रोमोसोम नंबर 1, देन इंडिविजुअल ए का लेट क्रोमोसोम नंबर 7, इंडिविजुअल बी का भी लेट क्रोमोसोम नंबर 7। हालांकि इनको प्रिंट बनाना है सारे डीएनए का, सारा डीएनए मतलब इंसान के अंदर 46 क्रोमोसोम्स होते हैं, 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स। दे हैव टू मेक द प्रिंट ऑफ द डीएनए प्रेजेंट इन ऑल दीज 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स। 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स के अंदर जितने भी डीएनएज हैं उन सब का प्रिंट बनाना है। हमने यहां पर एग्जांपल के तौर पर दो क्रोमोसोम्स का दिखाया। इंसान डिप्लॉयड है तो हमको पेयर्स में क्रोमोसोम्स दिखाने पड़ेंगे। मान लो ये क्रोमोसोम 1 फर्स्ट पेयर है, ये रहा इंडिविजुअल बी का फर्स्ट पेयर। लेट क्रोमोसोम नंबर 1 पे इस वाले पे तीन बार VNTRs रिपीट हुए हैं, 3 रिपीट्स, राइट, 1 2 3। सैटेलाइट डीएनए 3 बार रिपीट हुआ है। लेट इस वाले पे, लेट इसके ऊपर 2 बार रिपीट हुआ है। लेट इस क्रोमोसोम में एक ही रिपीट है। किसका रिपीट? सैटेलाइट डीएनए का रिपीट, VNTR का रिपीट। सिमिलरली हम क्रोमोसोम नंबर 7 भी दिखाएंगे, इट विल ऑल्सो बी प्रेजेंट इन द फॉर्म ऑफ अ पेयर। मान लीजिए इस पे रिपीट हुआ है एक दो तीन चार पांच रिपीट्स। यहां रिपीट हुआ है 6 बार, 6 रिपीट्स। लेट 7 रिपीट्स है यहां पर, और यहां पर 8। ठीक है, अब इन क्रोमोसोम्स को डाइजेस्ट किया गया, इनके अंदर के डीएनए को जेल के ऊपर लाया गया, फाइनली नाइट्रोसेलुलोस मेम्ब्रेन के ऊपर लाया गया, और ये रहा इंडिविजुअल ए का डीएनए फिंगरप्रिंट। अब ये रहा इंडिविजुअल बी का डीएनए फिंगरप्रिंट। लेकिन याद रहे सारे क्रोमोसोम्स का निकालना है। हमने यहां पर एग्जांपल के द्वारा 2 क्रोमोसोम्स लिखे हैं। मैं यहां स्केल ऐड कर दूंगा, 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1। 10 मतलब 10 बेस पेयर्स, 9 बेस पेयर्स, 8 बेस पेयर्स, 7 बेस पेयर्स, ऐसे करके। सेम यहां पर 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1। इंडिविजुअल ए का पहले देखेंगे, क्रोमोसोम 1, इसमें 3 रिपीट्स हैं। आपको याद होगा मैंने इलेक्ट्रोफोरेसिस में बताया है जो भारी फ्रैगमेंट होगा, हैवियर फ्रैगमेंट, दैट विल वो पीछे रहेगा, और जो लाइटर फ्रैगमेंट होगा दैट विल मूव फार्दर ऑन द जेल, राइट। तो 3 फ्रैगमेंट वाला, सॉरी 3 रिपीट वाला फ्रैगमेंट यहां पर आएगा, 4 रिपीट्स वाला फ्रैगमेंट यहां पर आएगा, 5 रिपीट वाला फ्रैगमेंट
थोड़ा बारी है तो पीछे ही रहेगा। और छह रिपीट वाला फ्रैगमेंट ये रहा, ये रहा इंडिविजुअल ए का, उसके दो क्रोमोसोम्स का प्रिंट। देन इंडिविजुअल बी का देखेंगे हम, क्रोमोसोम वन, हाँ दो रिपीट्स वाला फ्रैगमेंट, दो रिपीट्स वाला फ्रैगमेंट ये रहा, वन रिपीट वाला फ्रैगमेंट ये रहा, राइट। देन आठ रिपीट वाला फ्रैगमेंट पीछे ही रहेगा, इट विल बी अ हैवियर वन, और सात रिपीट वाला फ्रैगमेंट, राइट। ये था ए का, ये था बी का। अब हमारे पास क्राइम सैंपल है, चलो हम क्राइम सैंपल को इसी के हिसाब से ड्रॉ करेंगे। तो ये रहा क्राइम सैंपल, क्राइम सैंपल के ऊपर भी मैं स्केल लगा दूंगा। This is 8, 7, 2, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10, right? DNA इस डायरेक्शन में रन किया हुआ है। अब क्या करेंगे, क्राइम सैंपल वाले प्रिंट को इन दोनों के इंडिविजुअल ए के डीएनए फिंगरप्रिंट के साथ भी मैच करेंगे, दूसरे के साथ भी मैच करेंगे, बी के साथ भी मैच करेंगे। आप डायग्राम में देख सकते हो, यहां पर एक फ्रैगमेंट आठ पे है, आठ पे, राइट, देन सात पे, सात पे, दो दो पे, वन पे, वन पे। इसके साथ क्राइम सैंपल वाला डीएनए फिंगरप्रिंट इंडिविजुअल बी के डीएनए फिंगरप्रिंट के साथ मैच हो रहा है इजिली। सो वी कैन कंक्लूड, हम बता सकते हैं कि क्राइम सैंपल पे जो ब्लड सैंपल मिला वो ब्लड सैंपल सस्पेक्ट बी का था। Therefore, suspect B ने, हो सकता है there are more chances that suspect B ने वो क्राइम किया हुआ था, राइट right? इसी तरह हम पैटर्निटी इश्यूज को भी सॉल्व कर सकते हैं। जो बच्चा होगा, बच्चे का डीएनए सैंपल लिया, उसका प्रिंट बनाया, फिर दो इंसानों के ऊपर, दो मेल्स के ऊपर शक है, इन दोनों में से एक पाप हो सकता है, उन दोनों का डीएनए सैंपल निकाला, प्रिंट बनाया, फिर उनको मैच किया, जिसके साथ मैच होगा बच्चा विल बी द चाइल्ड ऑफ दैट वेरी पर्सन, राइट। सो इट वॉज ऑल अबाउट डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। तो आज के वीडियो में हमने दो चीजें पढ़ी है, ट्रांसजेनिक एनिमल्स एंड डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, राइट। विद दिस वी विल कंक्लूड आर द होल यूनिट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी विच वॉज कंसिस्टिंग ऑफ टू चैप्टर्स, प्रिंसिपल्स एंड प्रोसेसेस ऑफ बायोटेक्नोलॉजी एंड एप्लीकेशंस ऑफ बायोटेक्नोलॉजी। आगे वाले आने वाले हमारे आगे आने वाले वीडियोस में हम और कोई इंटरेस्टिंग सा चैप्टर लेके आएंगे। फॉर दैट यू नीड टू सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल रेडियंस बायोलॉजी क्लासेस टू गेट द नोटिफिकेशंस ऑफ दोस वीडियोस। ओके, थैंक यू।